हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गुजर्स किचन। आज हम बनाएंगे हलवाई जैसे छोले। तो चलिए जानते हैं इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले हमें चाहिए छोले। छोले आप जितने बड़े साइज के लेंगे उतने ही अच्छे होते हैं। आप देख सकते हैं कि छोले का कलर थोड़ा सा काला है क्योंकि मैंने इनको जिस पानी में इन्हें भिगोया था उससे पहले 1 चम्मच चाय पत्ती डालकर अच्छे से उबाल लिया था। उसके बाद उसे छानकर इन छोलों को मैंने उस पानी में भिगो लिया था, जिसकी वजह से इनका कलर काला है। अभी मैंने इन्हें उबाला नहीं है क्योंकि मैंने इन छोलों को रात से भिगो रखा है, इसी वजह से ये साइज में फूलकर 2 गुना हो गए हैं। अब ये जो बचा हुआ पानी है, हम छोलों को इस ही पानी में उबालेंगे, जिससे इनका कलर और भी काला हो जाएगा। तो चलिए छोलों को उबालते हैं। हम पहले कुकर में छोले डालेंगे, उसके बाद हम उसमें बचा हुआ पानी डालेंगे। अब हम इसमें बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। बेकिंग सोडा छोलों को अच्छे से पका देगा। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। हम आधा नमक अभी यूज करेंगे और आधा नमक ग्रेवी के टाइम पे यूज करेंगे। हम कुकर में 1 सीटी आने का इंतजार करेंगे। उसके बाद हम गैस कम कर देंगे और कम गैस पर ही 5 से 6 सीटियां कुकर में लगाएंगे। अब मैं आपको ग्रेवी में यूज होने वाले इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। यहाँ पर मैंने लिए हैं 4 टमाटर, 10 से 12 हरी मिर्च, 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा और 5 से 6 कली लिया मैंने लहसुन की। मैंने 2 छोटे कटे प्याज लिए हैं, कसूरी मेथी ली है, बचा हुआ नमक, लाल मिर्च, चना मसाला हम अधिक मात्रा में लेंगे, सूखा धनिया, अजवाइन और हींग, गरम मसाला। ये मैंने लिए हैं खड़े मसाले, जिसमें है तेज पत्ता, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च और बड़ी इलायची। हम कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। तेल गरम होने के बाद हम उसमें डालेंगे अजवाइन और हींग और हमारे खड़े मसाले। अब हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे। जब हमारे खड़े मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएंगे और उनमें से खुशबू आने लगेगी, उसके बाद हम उसमें अपनी प्याज ऐड करेंगे जो हमने पहले से काट के रख रखी है। हम अपनी प्याज को बहुत अच्छे से भूनेंगे जब तक वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। हम उसे भूनते रहेंगे। जब हमारी प्याज अच्छे से भुन जाएगी, हम गैस बंद कर देंगे। हम उसमें से अपने सारे खड़े मसाले निकालकर टमाटर के साथ मिक्सी में ग्राइंड करेंगे, जिससे वो साबुत मसाले मुंह में ना आए। मैंने यहाँ पर खड़े मसाले, टमाटर और उसके साथ की सभी सामग्री को पीस लिया है। अब हम इन्हें कढ़ाई में डालेंगे। जब हमारे टमाटर बहुत अच्छे से पक जाएंगे, हम उसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम डालेंगे सूखा धनिया, उसके बाद हम डालेंगे चना मसाला। अब हम डालेंगे हमारा गरम मसाला। ये है बचा हुआ नमक। ये है लाल मिर्च। लाल मिर्च हम अपने स्वाद अनुसार बढ़ाया घटा सकते हैं क्योंकि हमने हरी मिर्च भी यूज की है। ये मैंने मसालों को अच्छे से चला दिया है और अब हम इन्हें कम गैस पर पकाएंगे। यहाँ पर मैंने 2 उबले हुए आलू लिए हैं। ये ऑप्शनल है, मैंने इन्हें अच्छे से मैश कर लिया है। मैं इन्हें ग्रेवी में ऐड करूंगी। आप चाहे तो बिना आलू के भी ये सब्जी बना सकते हैं। हम सभी मसालों को कम गैस पर ही पकाएंगे क्योंकि तेज गैस करने से हमारे मसाले जल सकते हैं, जिसकी वजह से हमारी सब्जी में स्मेल हो जाएगी। तो इसलिए सभी मसाले कम गैस पर ही पकाए जाएंगे।
जब हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे हम उसमें छोले डालेंगे। छोले उबालने के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा काला कलर आया है। अब मैं इन छोलों को ग्रेवी में डाल दूंगी और इन्हें अच्छे से पकाएंगे। हम अपनी ग्रेवी को 5 से 7 मिनट तक तेज गैस पर अच्छे से पकाएंगे। हम अपनी ग्रेवी को बहुत अच्छे से गाढ़ा होने तक पकाएंगे। जब हमारे छोले अच्छे से पक जाएंगे हम सबसे लास्ट में उसमें कसूरी मेथी डालेंगे। हम इसे अपने हाथों में रगड़कर उसके बाद डालेंगे। तो लीजिए, तैयार है हलवाई जैसे छोले।